दोस्तों यह लड़की एक कागज की चिड़िया बनाती है और उसे बहुत ही प्यारे तरीके से देख रही होती है। तभी यह लड़की उसे उड़ाने के लिए खिड़की के पास लेके चली आती है और वह लड़की उस चिड़िया को उड़ने के लिए हवा में छोड़ देती है। तभी वह चिड़िया बहुत ही प्यारे तरीके से हवा में उड़ रही होती है, लेकिन तभी वह चिड़िया एक अंकल के खिड़की के अंदर चली आती है। वह चिड़िया नीचे गिरती है और वह अंकल उस चिड़िया को देखते हैं। वह अंकल उस चिड़िया को उठाने लगते हैं। तभी वह अंकल को उस लड़की दिखाई देती है। तभी वह अंकल उस लड़की को बाय कहते हैं और वह चिड़िया देखती है। तभी वह अंकल उस चिड़िया को लकड़ी में बनाने की कोशिश करते हैं। वह अंकल बहुत ही अच्छे तरीके से वह चिड़िया बनाने की कोशिश करते हैं और तब जाके वह चिड़िया बहुत ही प्यारे तरीके से तैयार होती है। और तभी वह अंकल उस चिड़िया की चाबी घुमाने लगते हैं और तभी वह चिड़िया उड़ने लगती है और वह अंकल बहुत ही खुश होते हैं और वह लड़की के पास से गुजर के वह चिड़िया बहुत ही प्यारे तरीके से उड़ रही होती है और तभी वह आसमान में असली चिड़िया के साथ उड़ रही होती है।